दोस्तों इस लड़की के साथ लास्ट में जो होगा वो देख के आप भी शौक हो जाएंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। दोस्तों ये लड़की एक मॉल में जाके पुतलों के पास जाके खुद पुतला बनने की एक्टिंग करने लग जाती है। तभी वहाँ पे एक सिक्योरिटी गार्ड आ जाता है और वो उन पुतलों को चेक करने लग जाता है। तभी वो सिक्योरिटी गार्ड उस लड़की को भी चेक करने लग जाता है और उसके पास में पड़े हुए बैग को उठा के खोल के देखता है तो उसको उसमें बहुत सारे पैसे मिलते हैं। लेकिन इससे आगे देखने से पहले हे भोलेनाथ, जो भी मेरे इस वीडियो को लाइक करेगा, सब्सक्राइब करेगा, कमेंट में हर हर महादेव लिखेगा, उसकी फैमिली को हमेशा खुश रखना। दोस्तों उसके बाद वो लड़की वो पैसे लेके भाग जाती है और सिक्योरिटी गार्ड वाला डर जाता है।